हे फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द स्टडी कैफ़े। आई एम सो सॉरी, मैं इतने टाइम से कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पाई। मैं किसी प्रोजेक्ट में बहुत ज़्यादा बिजी हो गई थी, बट आज मैं चैप्टर नंबर 6 के वीडियो के साथ वापस आई हूँ। तो आज हम चैप्टर नंबर 6 स्टार्ट कर रहे हैं, ऑडिटिंग ऑफ इन्फॉर्मेशन सिस्टम, जिसका हमारा फर्स्ट टॉपिक है कंट्रोल्स एंड ऑडिट, एंड हियर नीड फॉर ऑडिट ऑफ इन्फॉर्मेशन सिस्टम। नीड फॉर ऑडिट ऑफ इन्फॉर्मेशन सिस्टम का निमोनिक है चीप अनरिलायबल डाइस। Where C stand for to ensure correct decision making, H stand for to protect hardware, software and personnel, E system effectiveness objective, A improve safeguard of assets, P maintenance of privacy, unreliable control evaluation of computer use, to prevent organization cost and data loss, I stand for data integrity objectives, C stand for high cost of computer error and E stand for system efficiency objectives. हमारा next topic है changes to evidence collection, and the mnemonic for the same is COLA input storage, where C stand for lack of visible computation, O stand for lack of visible output, L stand for legal issues and A stand for lack of visible audit trail. Input stand for absence of input document and storage stand for data retention and storage. Next topic आता है changes to evidence evaluation and the mnemonic for the same is SST. SST पढ़ा होगा आप सबने बचपन में SST. तो यहाँ SST थोड़ा सा different है. S stand for system generated transactions. Second S stand for systematic errors and T stand for automated transaction processing. Next हमारा topic आता है responsibility of IS auditor. Responsibility of IS auditor stands for BITS technical risk. Mnemonic क्या है इसका? BITS technical risk. B stand for sound knowledge of business operations practices and compliance requirement. I stand for knowledge of IT strategies, policies and procedure. T stand for ability to understand technical and manual controls relating to business continuity, and S stand for good knowledge of professional standards and the technical and risk. Here technical stand for ability to understand technical and manual controls, and R is risk stand for good understanding of information risk and control. Next aata hai function of IS auditor. एंड निमोनिक क्या है इसका? सिर्फ है इसका छोटा सा निमोनिक. वेयर एच स्टैंड फॉर इनएडिक्वेट इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी कंट्रोल्स, आई स्टैंड फॉर इनएफिशिएंट आईटी स्ट्रेटजीज पॉलिसीज एंड प्रैक्टिसेस, आर स्टैंड फॉर इनएफिशिएंट यूज ऑफ रिसोर्सेज और पुअर गवर्नेंस, एंड एफ स्टैंड फॉर आईटी रिलेटेड फ्रॉड्स. नेक्स्ट आता है कैटेगरीज ऑफ आईएएस ऑडिट, और इसका हमारे पास निमोनिक है ए आई टी एस एम, वेयर ए स्टैंड फॉर सिस्टम एंड एप्लीकेशंस, आई स्टैंड फॉर इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग फैसिलिटीज, टी स्टैंड फॉर टेलीकम्युनिकेशन इंट्रानेट एंड एक्सट्रानेट, एंड एच स्टैंड फॉर सिस्टम डेवलपमेंट, एम स्टैंड फॉर मैनेजमेंट ऑफ आई टी एंड इंटरप्राइजेस आर्किटेक्चर. नेक्स्ट आता है स्टेप्स इन आईएएस ऑडिट. सो स्टेप्स क्या है इसके? स्कोपिंग एंड प्री ऑडिट सर्वे, प्लानिंग एंड प्रिपरेशन, फील्ड वर्क, एनालिसिस, रिपोर्टिंग एंड देन लास्ट क्लोजर. नेक्स्ट आता है टाइप्स ऑफ ऑडिट टूल्स. तो इसमें हमारे पास एक निमोनिक है सिस्का, SISCA सिस्का, इट्स नॉट सिस्का LED, सिस्का. S stand for snapshots, I stand for integrated test facility, S stand for system control audit review file, C stand for continuous and intermittent simulation, A stand for audit hooks. Next आता है system controls audit review file, SCARF का mnemonic है हमारे पास P pass, or you can say Pappu pass. P stand for policy and procedural variances, the next P stand for performance measurement, A stand for application system errors, S stand for system exception, और S stand for statistical sampling. Next आता है preliminary evaluation is to gain a good understanding of the technology environment. ये question ना आजकल बहुत ज़्यादा ही आने लग गया exam में.
मेरे एग्जाम मैंने खुद इसे अटेम्प्ट किया है, मेरे अटेम्प्ट में भी था ये। तो इसका निमोनिक है दी प्लैनेट। डी स्टैंड फॉर असेसिंग द एक्सटेंट ऑफ डिपेंडेंस ऑफ द इंटरप्राइज ऑन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी टू कैरी ऑन इट्स बिजनेस। पी स्टैंड फॉर फाइनली स्टडिंग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पॉलिसी स्टैंडर्ड्स गाइडलाइंस एंड प्रोसीजर्स। एल स्टैंड फॉर एनालिसिस ऑफ बिजनेस प्रोसेसेस एंड लेवल ऑफ ऑटोमेशन। ए स्टैंड फॉर अंडरस्टैंडिंग टेक्नोलॉजी आर्किटेक्चर विच कुड बी क्वाइट डाइवर्स इन डिफरेंट केसेस। एंड देन आता है नेट। एन स्टैंड फॉर स्टडिंग नेटवर्क डायग्राम्स टू अंडरस्टैंड फिजिकल एंड लॉजिकल नेटवर्क्स कनेक्टिविटी। ई स्टैंड फॉर अंडरस्टैंडिंग एक्सटेंडेड एंटरप्राइज आर्किटेक्चर्स वेयर इन द ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम्स कनेक्ट सीमलेसली विद ईच अदर स्टेक होल्डर्स विद CRM सच एज वेंडर सच एज कस्टमर सच एज एम्प्लॉइज एक्सेट्रा। टी स्टैंड फॉर नॉलेज ऑफ वेरियस टेक्नोलॉजीज एंड देयर एडवांटेजेस एंड लिमिटेशन ऑल्सो। लास्ट है मेजर एडवांटेजेस ऑफ कंटिन्यूस ऑडिटिंग टेक्निक्स। सॉरी इट्स नॉट द लास्ट। टाइमली ट्रेनिंग रिड्यूस स्टाफ सरप्राइजेस। टाइमली ट्रेनिंग रिड्यूस स्टाफ सरप्राइजेस। रिड्यूस का यहाँ पे कोई वर्ड नहीं है, इट्स जस्ट टू कनेक्ट द सेंटेंस। टाइमली कॉम्प्रिहेंसिव एंड डिटेल ऑडिटिंग। ट्रेनिंग स्टैंड फॉर ट्रेनिंग फॉर न्यू यूजर्स स्टाफ इंफॉर्मेशन टू सिस्टम स्टाफ ऑन मीटिंग ऑफ ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। सरप्राइज स्टैंड फॉर सरप्राइज टेस्ट कैपेबिलिटीज। द नेक्स्ट आता है ऑडिट ट्रेल कैन बी यूज टू सपोर्ट सिक्योरिटी ऑब्जेक्टिव्स इन द फॉलोइंग थ्री वेज। एंड द थ्री वेज व्हाट आर द थ्री वेज? डी आर पी। सो हेयर डी स्टैंड फॉर डिटेक्टिंग अनऑथोराइज एक्सेस। आर स्टैंड फॉर रीस्ट्रक्चरिंग इवेंट्स। एंड पी स्टैंड फॉर पर्सनल अकाउंटेबिलिटी। देन आता है मेजर ऑडिट इश्यूज ऑफ ऑपरेशनल लेयर विद रेफरेंस टू एप्लीकेशन सिक्योरिटी ऑडिट। तो इसका निमोनिक है हमारे पास UPS। UPS क्या है? ये मेजर ऑडिट इश्यूज ऑफ ऑपरेशनल लेयर। यू स्टैंड फॉर यूजर अकाउंट्स एंड एक्सेस राइट्स। पी स्टैंड फॉर पासवर्ड कंट्रोल्स। एंड एस स्टैंड फॉर सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटीज। नेक्स्ट आता है हमारे पास मैनेजरियल कंट्रोल्स एंड देयर ऑडिट ट्रेल्स। एंड इसका निमोनिक हमारे पास है स्टॉप्स डी क्यू। हेयर स्टॉप्स में एस स्टैंड फॉर सिस्टम डेवलपमेंट मैनेजमेंट कंट्रोल। टी स्टैंड फॉर टॉप मैनेजमेंट एंड इंफॉर्मेशन सिस्टम्स मैनेजमेंट कंट्रोल। ओ स्टैंड फॉर ऑपरेशन मैनेजमेंट कंट्रोल। पी स्टैंड फॉर प्रोग्रामिंग मैनेजमेंट कंट्रोल। एस स्टैंड फॉर सिक्योरिटी मैनेजमेंट कंट्रोल। डी स्टैंड फॉर डेटा रिसोर्स मैनेजमेंट कंट्रोल्स। एंड क्यू स्टैंड फॉर क्वालिटी अश्योरेंस मैनेजमेंट कंट्रोल्स। सो ये आज की क्लास आज का टॉपिक था हमारा चैप्टर नंबर 6 का। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर आप ये वीडियोस कंटिन्यूअसली देखते रहेंगे तो आई थिंक